एक छोटी सी बिल्ली जंगल में अपनी माँ से बिछड़ गई थी। ठंडी रात थी और अंधेरा हर तरफ था। उसने हर गली, हर कोने में माँ को ढूंढा, पर कोई उसकी बात सुनने को तैयार नहीं था। सब लोग उससे भगा देते थे। बिल्ली भूखी थी, थक गई थी, पर हार नहीं मानी। एक दिन एक बुद्धि औरत ने उसे देखा। उसने बिल्ली को गोद में उठाया और प्यार से गले लगा लिया। बिल्ली मुस्कुराई जैसे माँ मिल गई हो। माँ खो भी जाए तो दुआ बनकर वापस आती है। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें